ये स्वीडिश के पास भी एक स्विमिंग अभी पूल हम है, चलेगा? बस अभी हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, आप फजूल बातें नहीं करनी है। तो मैं शेयर कर रहा हूँ अपना लेक्चर। अगर नजर आ रहा है तो बताइए, नहीं आ रहा है तब भी बताइए। जी सर, शो हो रहा है। अच्छा जी, हमारा जो तकरीबन खत्म होने को ये लेक्चर, उसके बाद आपका सेमेस्टर भी खत्म होना चाहिए, उसके बाद आपका मिड टर्म और प्रैक्टिकल होगा, उसके बाद फाइनल होगा जुलाई के महीने, ठीक है ना। तो अब ये जो है ना, रेफ्रिजरेंट्स के बारे में आपने बहुत कुछ पढ़ लिया कि कौन से रेफ्रिजरेंट कहाँ यूज करने हैं, रेफ्रिजरेंट्स की प्रॉपर्टीज कौन सी डिजायरेबल है, वो कौन सी सलाहियतें हैं, कौन सी प्रॉपर्टीज जिसकी वजह से रेफ्रिजरेंट को सिलेक्ट किया जाता है किसी खास मशीन में। तो अब आप देखेंगे नाम, आपने नाम सुना होगा R22, R11, R12, ये जो नंबर जो नाम है ये कहाँ से आए, उसका एक स्टैंडर्ड है, उसको हम कहते हैं अशरे स्टैंडर्ड, अमेरिकन सोसाइटी ऑफ हीटिंग एयर कंडीशनिंग एंड रेफ्रिजरेटिंग इंजीनियर्स स्टैंडर्ड, अशरे स्टैंडर्ड। उसका नंबर है 34-2। तो अशरे स्टैंडर्ड 34-2 बहुत पुराना स्टैंडर्ड है, और उसमें डिसाइड किया गया था कि रेफ्रिजरेंट्स के नाम कैसे रखे जाएंगे, उनके नंबर कैसे दिए जाएंगे। तो ये हमारी जो ना रेफ्रिजरेंट्स की नादरा है, अशरे स्टैंडर्ड। जो भी नया रेफ्रिजरेंट क्रिएट होता है और इन्वेंट होता है किसी फैक्ट्री में, तो उसको वहाँ रजिस्टर कराया जाता है और उसका एक रजिस्ट्रेशन यूनिक नंबर दे दिया जाता है। लेकिन वो नंबर देने के उसूल हैं, और वो उसूल ये है कि वो रेफ्रिजरेंट किस किस्म का है, वो एलोकार्बन है, वो मिक्सचर ऑफ एलोकार्बन है, या इनऑर्गेनिक है। तो हमने इसको तफसील आपको बताई थी कि एलोकार्बन किसको कहते हैं और मिक्सचर ऑफ एलोकार्बन किसको कहते हैं, और वो जो है इनऑर्गेनिक कौन से। तो इनऑर्गेनिक को नेचुरल भी कहते हैं, नेचुरल रेफ्रिजरेंट्स। तो एलोकार्बन में जनाब 3 किस्म के, ज्यादा 2 या 3 किस्म के होते हैं, मीथेन सीरीज, इथेन सीरीज, और जो बड़े फार्मूले हैं वो प्रोपेन सीरीज और ब्यूटेन सीरीज। मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन वो हाइड्रोकार्बन हैं जिनमें 1 कार्बन हो, 2 कार्बन हो, 3 और 4 कार्बन। तो अब वो कार्बन की 4 वैलेंसी होती है, तो अगर 1 कार्बन है तो उसकी 3 वैलेंसियां खाली हैं, तो उसमें क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन बाकी 3 वैकेंसियां पूरी करता है बॉन्ड। तो इथेन सीरीज में 2 कार्बन होते हैं, तो 2 कार्बन जब आपस में मिलते हैं तो उसमें बाकी जो जितनी भी वैलेंसियां बचती हैं वो क्लोरीन, फ्लोरीन और हाइड्रोजन फिलअप करता है। तो पहले में मीथेन सीरीज में क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन होता है, और इथेन सीरीज में क्लोरीन, फ्लोरीन और हाइड्रोजन होता है। याद रखेंगे क्लोरीन वाले जितने भी हेलोकार्बन है उन पर पाबंदी आयद हो चुकी है, लेकिन हम तो पढ़ रहे हैं नेमिंग कन्वेंशन। अगर पहले थे ना इस किस्म के जिनमें क्लोरीन होता था, तो वो क्लोरीन अब भी जिनमें क्लोरीन है, लेकिन उसमें आपने हाइड्रोजन डाल दिया है, मसलन ये है, तो उसमें फिर क्लोरीन का असर जाहिर इस तरह हो जाता है कि वो फार्मूला इनस्टेबल हो जाता है, और ग्राउंड लेवल पर ही, यानी कि लोअर एटमॉस्फेरिक में ही वो क्लोरीन रिलीज हो जाती है। लोअर एटमॉस्फेयर में क्लोरीन रिलीज हो जाने से, यानी वो जो रेफ्रिजरेंट का फार्मूला है वो टूट जाने से क्लोरीन रिलीज हो जाती है, तो वो उसका नुकसान ऊपर जाने, उसका फायदा ये कि ऊपर नहीं जा पाती क्लोरीन अपर एटमॉस्फेयर में। जो फार्मूला स्टेबल होता है कि वो एटमॉस्फेरिक की गर्मी बर्दाश्त कर लेता है, वो ऊपर तक जाता है, आसमानों तक और बादलों से ऊपर, और वहां जाकर ओजोन को खा जाता है। तो ओजोन वहां अवेलेबल है, तो क्लोरीन उसके साथ रिएक्ट करती है, ऊपर जाके वो फार्मूला डिसइंटीग्रेट हो जाता है। इसलिए ये वाले जिसमें हाइड्रोजन हो वो एक्सेप्टेबल है क्लोरीन के साथ। इसके अलावा प्रोपेन सीरीज है, ब्यूटेन सीरीज है। तो हम जो है ना पहले, अच्छा, इसके अलावा जो प्योर हाइड्रोकार्बन है जिसमें वो ना हेलोजन नहीं होते, उनको हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं, उसमें सिर्फ मीथेन, सिर्फ इथेन, सिर्फ प्रोपेन। तो हम अभी आज का टॉपिक हमारा नेमिंग है, एशरे स्टैंडर्ड 34-2 न्यूमेरिकल डेजिग्नेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट्स, ये हमारा टॉपिक है। तो हम आपको वो उसूल बता रहे हैं कि नाम कैसे रखा जाता है। हेलो कार्बन के तरीका ये है कि फर्स्ट डिजिट ऑन द राइट इट इज नंबर ऑफ फ्लोरीन, सेकंड डिजिट फ्रॉम राइट, अब देखिए फ्रॉम राइट भी काउंट कर सकते हैं और लेफ्ट भी। तो पहले हम फ्रॉम राइट बता रहे हैं, फ्रॉम लेफ्ट भी हम आप कर सकते हैं, वो जरा पोजीशन चेंज हो जाएगी। तो नंबर आपको दिया हुआ है 12, R12। तो फर्स्ट डिजिट फ्रॉम राइट क्या है? 2, राइट से गिनेंगे, राइट की तरफ से काउंट करेंगे, तो फर्स्ट डिजिट क्या है? 2। तो इसका मतलब इसमें दो फ्लोराइड, फ्लोरीन के 2 एटम्स। और सेकंड डिजिट फ्रॉम राइट
का मतलब है इसमें हाइड्रोजन +1, ये जो नंबर है सेकंड डिजिट क्या है 1 है, R12 यानी R12 में राइट फर्स्ट डिजिट राइट क्या है 2 है, इसका मतलब 2 फ्लोरीन एटम है। सेकंड डिजिट फ्रॉम राइट जो है 1 है, इसका मतलब H+1 इज इक्वल टू 1, यानी कि 1 इज इक्वल टू हाइड्रोजन 1+1। तो हाइड्रोजन +1 इज इक्वल 1, इसका मतलब हाइड्रोजन 0, हाइड्रोजन 0 होगा तो H+1 इज इक्वल टू 1 होगा, इसीलिए इसमें कोई हाइड्रोजन नहीं होगा। और थर्ड डिजिट फ्रॉम राइट जो है वो कार्बन -1, यानी कि नंबर ऑफ कार्बन एटम्स -1। तो आपको मैंने जो नंबर बताया 12, R12, फर्स्ट डिजिट था 2, सेकंड डिजिट था फ्रॉम द राइट, फर्स्ट डिजिट फ्रॉम द राइट वाज 2, राइट कहते हैं दाएं हाथ, फर्स्ट डिजिट फ्रॉम राइट वाज 2, फर्स्ट सेकंड डिजिट फ्रॉम राइट वाज 1, थर्ड डिजिट कुछ भी नहीं है। जहां कुछ भी नहीं, एक्चुअली ये नंबर 3 डिजिट का होता है, ये नंबर अशरे नंबर हमेशा 3 डिजिट का होता है, लेकिन R12 में दो डिजिट है, इसका मतलब ये नहीं कि ये दो डिजिट, एक्चुअली 3 डिजिट है। तो लास्ट डिजिट यानी थर्ड डिजिट फ्रॉम राइट इज 0, लेकिन 0 को हम ओमिट कर देते हैं, खारिज कर देते हैं, उसको शो नहीं करते, लेकिन वो है, ये आपको याद रखना है। R12 में 3 डिजिट है, 0 1 2, R012, लेकिन हम लिखते नहीं है, R12 लिखते हैं। तो थर्ड डिजिट फ्रॉम राइट जो है 0 है, तो ये है नंबर ऑफ एटम -1, तो C-1 इज इक्वल टू 0, इसका मतलब आप इक्वेशन बनाएं C-1 इज इक्वल टू 0, तो C कितना हुआ 1, -1 राइट साइड पे जाके आप नंबर ऑफ कार्बन एटम आपको मिल जाएगा, C-1 इज इक्वल टू 0, तो इसका मतलब C इज इक्वल टू 1। तो साबित हुआ कि R12 में एक कार्बन है, हाइड्रोजन 0 है और 2 फ्लोराइड, बाकी 2 वैलेंसियां कहां गई, उसमें क्लोराइड होगा, तो ये डाइफ्लोरो मीथेन है। R12 क्या होगा, डाइक्लोरो यानी 2 क्लोरीन है और दो फ्लोरीन है, तो डाइक्लोरो मीथेन होगा, मीथेन इसलिए होगा कि एक कार्बन। अच्छा, अब हमने बताया था कि हेलोकार्बन के मिक्सचर को हम ब्लेंड्स को या मिक्सचर के लिए दूसरा लफ्ज है ब्लेंड, अमरीकी इसको ब्लेंड बोलते हैं, BLEND ब्लेंड। इसलिए आपने देखा होगा घर में जो मसाला बनाने का मिक्सचर है उसको हम ब्लेंडर भी कहते हैं, तो ब्लेंडर मशीन आपने देखी होगी किचन में। तो एजियोट्रोप्स जो है वो मिक्सचर है या ब्लेंड है 2 सब्सटेंसेस का, which cannot be separated from its components by distillation. It evaporates and condenses as a single substance. ये एजियोट्रोप की डेफिनेशन है, और मिसाल एग्जांपल उसकी क्या है कि उसके नंबर, फिर उसके नाम कैसे रखे हैं, मिक्सचर हो गया। ये R22, तो हमें ये तो 3 डिजिट वाला है, यानी कि इसको लेफ्ट राइट से पढ़े तो 220 है, तो ये R22 इसका तो मिक्स किया हमने R12 का हमने अभी नाम बताया था आपको, इस तरह 22 का आप निकाल सकते हैं। तो इसमें ये क्या है, R12 और R22 का मिक्सचर है कितना, ये उसका नाम है, R उसको हम इस तरह लिखते हैं R22/12 ब्रैकेट 90/10, ये पूरा इसका नाम है। इसमें रेफ्रिजरेंट के नंबर आएंगे कि कौन सा रेफ्रिजरेंट है, R22/12, यानी ये 2 रेफ्रिजरेंट्स का मिक्सचर है R22 R12 का, लेकिन उसकी रेशियो क्या है बाई वेट 90/10, यानी 90% बाई वेट। इसमें जो है ना R20 पहले जो नंबर आएगा 22, तो यहाँ जो 90 है वो पहले नंबर को शो करेगा, तो R22 इसमें 90% है, यानी और R12 10% है। अगर 100 ग्राम का वो है सोल्यूशन, तो 100 ग्राम में 90 ग्राम जो है R22 होगा और 10 ग्राम 12 होगा। तो ये बिल्कुल हकीम की तरह मिक्सचर बनाए जाते हैं, और वो बनाए जाते हैं नए रेफ्रिजरेंट, तो उसको हम फिर नाम इस तरह लिखते हैं, यानी डायरेक्ट उसकी रेशियो लिखते हैं और परसेंटेज ऑफ बाई वेट लिखते हैं। तो अब ये इसका फायदा ये हुआ कि हमें अब जो मिक्सचर बनाने से हमें जो मिक्सचर की प्रॉपर्टीज होंगी वो R22 से भी मुख्तलिफ होंगी और R12 से भी मुख्तलिफ होगी, यानी उनका बॉइलिंग पॉइंट और कंडेंसेशन पॉइंट डिफरेंट होगा। ये फायदा है। तो आप देखेंगे सिर्फ R22 है, उसका -41 है नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट। NBP का मतलब नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान में नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान है, लेकिन मेरे लेक्चर में NBP का मतलब
क्या है? नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट। नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट, नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट वो होता है कि 1 एटमॉस्फेयर पे जो चीज बॉइल होती है। अब बताइए, पानी का नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट 100 है, इसलिए कि 1 एटमॉस्फेयर पे पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे बॉइल होता है। लेकिन ये R22 जो है 1 एटमॉस्फेयर पे उसका लिक्विड रखें किसी बर्तन में, तो वो -41 पे बॉइल होगा। खुले बर्तन में आप R22 को रखें तो उसके बर्तन का टेम्परेचर हो जाएगा लिक्विड का -41, इसलिए वो इस टेम्परेचर पे बॉइल हो रहा है 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। तो R22 -30 पे बॉइल होता है उसका नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट। अब आ जाए जियोट्रॉपिक सीरीज, तो जो एजियोट्रॉपिक हैं उसके नंबर होते हैं 500। ये एजियोट्रॉपिक उसके नंबर हैं 500 सीरीज, और उसके नंबर से ये जो R502 है। अच्छा, राष्ट्रीय ने अपने रजिस्टर में उसका नाम R502 इस मिक्सचर का रखा है, वो ये है R22/115। इसका मतलब R22 और R115 का मिक्सचर है, और 48.88% R22 है, 51.2 जो है परसेंट R115 है। तो नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट इस मिक्सचर का बनता है -41 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये कहलाएगा R502, और ये नाम हम नहीं रखते, ये अशरे की किताब में स्टैंडर्ड के मुताबिक रजिस्टर कर दिया जाता है। उसके आगे ये जिसकी रेशियो लिख दी जाती है। जियोट्रॉपिक की मिसाल ऊपर है R400, तो उसमें R400 90/10 का जो रेशियो है R12 का और R114 का मिक्सचर है। तो ये R12 और R114 का जो मिक्सचर है वो 90/10 आप लगाएंगे तो वो जो है ना, आप देखेंगे अलग से R12 का NBP नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट -30 है, R114 का नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट अलग से लेंगे तो वो 4 डिग्री है। दोनों को मिक्स करने से लेंगे तो वो 30 -30 और +4 के दरमियान कहीं आ जाएगा, -25 आ जाएगा, लाइक दैट। तो उसके बाद आप देख रहे हैं कि नंबरिंग सिस्टम अकॉर्डिंग टू अशरे, वही स्टैंडर्ड 34(2) ऑफ इनऑर्गेनिक। इनऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट्स कौन कौन से हैं? वाटर है, अमोनिया है, और कार्बन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, और इस तरह की चीजें जो नेचुरली हमें मिलती हैं। पानी, एयर है। तो इसका तरीका यह है कि ये 700 से इनके नंबर होते हैं, 700। तो ऊपर आपने पढ़ा 400, 500, वो जो है एजियोट्रोपिक और जियोट्रोपिक मिक्सचर्स हैं हेलोकार्बन्स के, और ये जो है इनऑर्गेनिक 700 से इसका नंबर होगा। मसलन पानी का नंबर 718 है। अगर आपको एक चार्ट या प्रॉपर्टी टेबल दे दी जाए, उसके ऊपर लिख दिया जाए प्रॉपर्टीज ऑफ R718, तो आप परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब ये पानी की प्रॉपर्टीज है, पानी का स्टीम टेबल है। तो अगर पानी की हेडिंग में वाटर हटा के R718 लिख दूं तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब ये जो है अमोनिया है, इसी तरह अमोनिया को नाम हटा के आप R717 लिख दें किसी भी टेबल में, चार्ट में, कहीं लिटरेचर में, कहीं टेक्स्ट में, तो वो इसका मतलब है वो अमोनिया है। ये इसके 18 और इसके 17 क्यों है? ये 718 पानी है, 717 अमोनिया क्यों है? उसकी वजह यह है कि अब पानी का मॉलिक्यूलर वेट 18 है, अमोनिया का मॉलिक्यूलर वेट 17 है। तो उसका तरीका, यानी कि SOP इसका यह है कि 700 में मॉलिक्यूलर वेट ऐड करके उसका नाम रख देंगे। पानी का मॉलिक्यूलर वेट 18 है, तो 700 + 18 718, ये पानी का रेफ्रिजरेंट नंबर हो गया R718। और अमोनिया का मॉलिक्यूलर वेट 17 है, नाइट्रोजन 14 और 3 हाइड्रोजन 17 हो गए। पानी में H2O है, O का 16 और 2 हाइड्रोजन जो 18 हो गए। तो इस तरह आप मॉलिक्यूलर वेट आपको मालूम होना चाहिए, उसमें 700 ऐड करेंगे तो R717 अमोनिया का बने। तो ये तो हो गए उनके नाम का कन्वेंशन तरीकाकार। अब ये जो है ना, फ्रियोन हमने नाम क्यों रखा? आपने देखा होगा जेनेट्रॉन, फ्रियोन, वो जो कमर्शियली वो जो सिलेंडर आते हैं उसमें लिखा होगा जेनेट्रॉन, फ्रियोन वगैरह वगैरह। तो जेनेट्रॉन एक्चुअली ये कमर्शियल नाम है, फ्रियोन भी कमर्शियल नाम है। फ्रियोन एक कंपनी है जिसको नाम मुख्तसर नाम तो ड्यूपॉन है, मुख्तसर नाम ड्यूपॉन, DUPONT, ड्यूपॉन। ये फ्रेंच नेम है लेकिन अमेरिकन कंपनी है। तो पूरा नाम है एल ड्यूपॉन डी नेमूर। एल ड्यूपॉन डी नेमूर जो है ना, ये वो साहब है, कोई मालिक है इस कंपनी के, और उनके नाम पे कंपनी है, तो इसी को ड्यूपॉन कंपनी भी कहते हैं। दूसरी कंपनी आपने सुनी होगी ICI, इंपीरियल केमिकल इंडस्ट्री, ये ब्रिटिश कंपनी है, और पाकिस्तान में भी कराची में
इसकी फैक्ट्रियां हैं। तो ये भी बनाती है, तो उसके आगे आईसीआई के अपने कोई नाम लिखा होगा। जेनिट्रॉन जो है ना, ये एलाइड केमिकल्स, एलाइड केमिकल एंड डाई, यानी ACD जो है ना, ये एलाइड केमिकल एंड डाई एक कंपनी है, उसका एक डिवीजन है, यानी डिपार्टमेंट है, वो जनरल केमिकल के नाम से। तो जनरल केमिकल डिवीजन ऑफ एलाइड केमिकल एंड डाई, उसने अपने अपने रेफ्रिजरेंट्स का नाम जेनिट्रॉन रखा है। तो इसमें जो फ्रियोन जो है वो ज्यादातर मीथेन और इथेन बेस्ड 3 डिजिट वाले रेफ्रिजरेंट होते हैं, और जेनिट्रॉन जो है वो भी यही है, और उनका उसूल ये है जो हमने ऊपर पढ़ लिया है, फर्स्ट फ्रॉम द राइट। अच्छा, मैंने कहा था लेफ्ट भी कर सकते हैं, तो फर्स्ट ऑन द लेफ्ट, मसलन R12 मैंने बताया था, R12 फर्स्ट फ्रॉम राइट बताया था 2। अगर हम फर्स्ट फ्रॉम लेफ्ट काउंट करें तो वो 0 आता है। तो उसका तरीका है कि फर्स्ट फ्रॉम लेफ्ट इज इक्वल टू C minus 1, दैट इज 0, एंड C इज इक्वल टू 1। सेकेंड डिजिट फ्रॉम लेफ्ट इज अगेन 0 1 2 का मतलब सेकेंड डिजिट 1 है, दिस इज H plus 1, इसका मतलब H is equal to 0, H plus 1 is equal to 1, तो H is equal to 0। थर्ड डिजिट फ्रॉम लेफ्ट जो है ना 2 है, लेफ्ट से काउंट करो तो 2 है थर्ड डिजिट, लेकिन राइट से काउंट करो तो फर्स्ट डिजिट 2 है। तो आप यूं भी कर सकते हैं, यूं भी कर सकते हैं, तो आप इधर से पकड़ सकते हैं, इधर से पकड़ सकते हैं, राइट साइड से काउंट कर सकते हैं, लेफ्ट साइड से, लेकिन उसूल वही है कि थर्ड डिजिट फ्रॉम द लेफ्ट जो है वो होगा फ्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, और वो है 2। R12 में 2 है, तो उसमें 2 फ्लोरीन ब्रोमीन होंगे। फर्स्ट द रेस्ट बॉन्ड फिल्ड बाय क्लोरीन। अगर R12 है तो R12 में हमने बताया एक कार्बन है और हाइड्रोजन 0 है, तो अगर एक होता तो एक वैलेंसी पकड़ता, हाइड्रोजन 0 है तो 2 वैलेंसियां, यानी कि कार्बन की 4 वैलेंसियां खाली हैं, सिर्फ 2 वैलेंसियां फिलअप करता है फ्लोरीन, 2 वैलेंसियां, तो 2 खाने पुर हो गए कार्बन के, बाकी 2 रह गए, तो उसमें आप क्लोरीन डालेंगे। तो मैंने बताया था कि 2 फ्लोरीन 2 क्लोरीन, तो डाइक्लोरो मीथेन कहलाएगा ये R12। आगे वही R12 की एग्जांपल है, फर्स्ट ऑन द लेफ्ट इज 0 विच इज नॉट शोन, और उसको आपने ये जो मैंने अभी बता दिया वही है, और उसका नाम देखो CCl2F2 बनता है, एक कार्बन के साथ 2 क्लोरीन और 2 क्लोरीन, फ्लोरीन बनता है। राइट में वो जो आखिरी, राइट में जो पहला डिजिट है या लेफ्ट से काउंट करो तो तीसरा डिजिट 2 है, तो 2 फ्लोरीन हो गए, बाकी 2 वैलेंसियां खाली हैं, वो क्लोरीन से भर देंगे, तो CCl2F2 उसका फार्मूला हो जाएगा। तो आपसे पूछा जा सकता है जी R12 का फार्मूला बताओ, तो आप इस तरह उसको डिजाइन करेंगे कि भी R12 का फार्मूला ये बनता है। अच्छा, डाइक्लोरो, उसका नाम क्या है? डाई का मतलब 2, क्लोरो का मतलब क्लोरीन, और अगेन डाई का मतलब 2 और फ्लोरो का मतलब क्लोरीन, और मीथेन उसको कहते हैं इसमें एक कार्बन एटम हो, तो क्योंकि एक कार्बन एटम है तो ये मीथेन है, तो डाइफ्लोरो मीथेन इसका नाम होगा वर्ड्स में, और केमिकल फार्मूले के लिहाज से CCl2F2। और स्ट्रक्चरली आप इस तरह लिखेंगे, ये एम्प्टी बॉन्ड्स फिलअप करेंगे, C लिख के उसके 4 एम्प्टी बॉन्ड दिखाएंगे, और 2 बॉन्ड्स जो है ना फ्लोराइड से भर देंगे FF से, और 2 Cl से, तो आप इस तरह आपका स्ट्रक्चर बन गया CFFClL। एक और एग्जांपल है R114 की। अब देखें इसमें 3 डिजिट हैं, और R12 में 3 डिजिट आपको नजर नहीं आ रहे थे, इसमें तीनों डिजिट नजर आ रहे हैं, इसलिए कि R12 में तीसरा डिजिट जो है 0 था फ्रॉम राइट, तो यहाँ तीसरा डिजिट 1 है फ्रॉम राइट, तो इसलिए तीनों के तीनों नजर आ रहे हैं। तो फ्रॉम लेफ्ट काउंट करेंगे तो पहला डिजिट 1 है, दूसरा डिजिट जो है ना लेफ्ट से 1 है, तीसरा डिजिट लेफ्ट से 4 है। राइट से काउंट करेंगे तो पहला डिजिट फ्रॉम राइट 4 है, दूसरा डिजिट 1 है, तीसरा डिजिट 1 है। तो अगर फर्स्ट फ्रॉम लेफ्ट is 1, तो C minus 1 is equal to 1. First from left is always C minus 1, तो C minus 1 is equal to 1, इसका मतलब C is equal to 2। इस फार्मूले से देखो, C minus 1 is equal to 1, तो C is equal to 2। Second digit from left is 1, this is 1 plus hydrogen, यानी H plus 1 is equal to 1, तो H is equal to 0, अभी तो ये 1 1 होगा, इसलिए तीसरा डिजिट फ्रॉम लेफ्ट जो 4 है, दिस इज फ्लोरीन, तो 4 फ्लोरीन 2 कार्बन 0 हाइड्रोजन, ये इसका फार्मूला है। इसका नाम इथेन इसलिए होगा, ये इथेन इसलिए इसमें 2 कार्बन, इसमें 2 कार्बन आपने
ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा है, उसको इथेन कहते हैं। तो स्ट्रक्चरली आप इस तरह लिखेंगे, सी 2 मरतबा लिखेंगे, सी को सी से एक बॉन्ड मिल जाएगा, तो बाकी 3 बॉन्ड इसके खाली हैं, 3 बॉन्ड छह वैकेंसियां खाली हैं। तो इन 6 वैकेंसियों में आप देखें कि हमें क्या भरना है, हमें 4 फ्लोरीन भरने हैं। तो 4 फ्लोरीन, 2 इधर डाल दें, 2 इधर डाल दें, 4 फ्लोरीन हो गए। बाकी ये 2 खाली हो गए, ये 2 वैलेंसियां खाली हैं, तो इसमें 2 क्लोरीन भर देंगे। तो आपको फार्मूला मिल गया C2Cl2F4, यानी 2 कार्बन, 2 क्लोरीन, 4 फ्लोराइड। तो ये आप देखें C2Cl2F4 आपके पास केमिकल फार्मूला आ गया। तो इसको हम वर्ड्स में किस तरह पढ़ेंगे, डाइक्लोरो टेट्राफ्लोरो ईथेन। नाउ इट्स नॉट मीथेन, इट्स ईथेन, तो 2 कार्बन। तो डाइक्लोरो का मतलब 2 क्लोरीन, टेट्राफ्लोरो का मतलब 4 फ्लोरीन, और ईथेन का मतलब 2 कार्बन। तो दिस इज हाउ वी नेम दी रेफ्रिजरेंट्स। ये नीचे नाम लिख दिया, डाइक्लोरो टेट्राफ्लोरो ईथेन। तो अब ये जो है R11 का फार्मूला, उसके एग्जांपल देख लें। अब आपको कह रहा है कि आपको इस तरह का भी सवाल किया जा सकता है कि एक केमिकल है जिसका फार्मूला है CCl3F, और उसको हम पढ़ते हैं ट्राइक्लोरो मोनोफ्लोरो मीथेन, यानी वो 1 कार्बन है और 1 फ्लोरीन है और 3 क्लोरीन है। तो ट्राइक्लोरो मोनो का मतलब 1, ट्राई का मतलब 3, ट्राइक्लोरो मोनोफ्लोरो, क्लोरो का मतलब क्लोरीन, फ्लोरो का मतलब क्लोरीन। तो ट्राइक्लोरो मोनोफ्लोरो, 3 क्लोरीन और 1 फ्लोरीन मीथेन, यानी कि 1 सिंगल कार्बन। तो ये है, हमें नहीं मालूम इसका नंबर क्या है। R11 आपको नहीं मालूम, R11 आपको साबित करना है कि R11 है। तो उसका तरीका यही है कि आप वो देखेंगे, फॉर्मूला लगाएं कि फर्स्ट डिजिट जो है ना फ्रॉम द लेफ्ट 0 है, तो C-1, यानी कि ये मीथेन है ना, मीथेन है, 1 कार्बन है, उसमें कार्बन 1 है। तो कार्बन C-1 = 1, तो आप देख रहे हैं कि C सॉरी ये गलत, इसको छोड़ दें, ये C-1 = 1, तो C = 2, C = 1, C-1 = 0, C-1, लेकिन C-1 = 1। तो आप C को लेफ्ट साइड पे लिख दें, 1 - 1 करेंगे, तो ये C-1 = 0 हो जाएगा। तो ये हाइड्रोजन सेकंड डिजिट है, हाइड्रोजन +1। तो हाइड्रोजन +1, हाइड्रोजन जो है ना इसमें है ही नहीं फार्मूले में, ये फार्मूला में दिया हुआ है, इसमें हाइड्रोजन है ही नहीं। तो H + 1 = 0, इसका मतलब H + 1 = 0, इसका मतलब H = 0। तो उसके बाद यानी कि हम तो उल्टा कर रहे हैं ना, फर्स्ट फ्रॉम द, यानी हम ये डिजिट कैलकुलेट कर रहे हैं। तो फर्स्ट फ्रॉम द लेफ्ट = 0, हमें 0 साबित करना है, हमें नहीं पता, लेकिन हमें इस फार्मूले से 0 मिल रहा है। तो आपने 0 लिख दिया इधर, जो नजर नहीं आ रहा, आपने नहीं लिखा, लिख के मिटा दिया। अच्छा, सेकंड डिजिट ये सेकंड है, सेकंड डिजिट H + 1, H 0 है और +1, तो H + 1 = 1। तो इसका मतलब ये है कि सेकंड डिजिट उसका 1 आएगा। और थर्ड डिजिट फ्लोरीन है और वो 1 है, फ्लोरीन 1 है, ये फार्मूले में फ्लोरीन 1 है, फार्मूले में क्लोरीन 3 है। तो वो आगे वो इसलिए कि आपने 1 कार्बन एटम, यानी कि 1 कार्बन एटम आ गया तो यहाँ 0 आ गया, और 0 हाइड्रोजन हो गया तो यहाँ 1 आ गया, तो H + 1 = 0। अच्छा, अब ये जो है तीसरा डिजिट जो है ये फ्लोरीन है, नंबर ऑफ फ्लोरीन, और वो वहाँ दिया हुआ कि 1 है, तो ये 1 आ गया, तो 0 1 1। अब फार्मूले में बाकी जो 3 खाली है वो Cl3 दिया हुआ। तो ये आपको ये तो मालूम है कि इसमें 1 कार्बन है, 3 क्लोरीन है, 1 फ्लोरीन है, लेकिन मालूम आपको ये करना है कि इसका नंबर क्या हो। तो उसका तरीका ये है, पहले जो हमने एग्जांपल की थी उसका उलट है, उसमें आपको नंबर दिया गया था कि R11, R12 और R114, इसका फार्मूला बताओ। यहाँ उल्टा है कि आपको फार्मूला दे दिया है और बताया कि इसका नंबर बताओ। तो बस ये है।
अच्छा, सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट्स मैंने पहले डिस्कस कर लिए हैं। एथिलीन ग्लाइकोल होता है, दो किस्म के ग्लाइकोल होते हैं, एथिलीन ग्लाइकोल, प्रोपिलीन ग्लाइकोल। एथिलीन इथाइल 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 ग्लाइकोल और प्रोपिलीन जो है ना वो दूसरा प्रोपिलीन का ग्लाइकोल है। कैल्शियम क्लोराइड जो है ये ब्राइन है, यानी साल्ट का मिक्सचर है पानी के अंदर। फेस डायग्राम ऑफ एंटी फ्रीज ये मैंने नीचे आपको दिखाई थी कल। तो यूटेक्टिक पॉइंट के बारे में आपको बताया था। यूटेक्टिक पॉइंट वो है जो वो कंसंट्रेशन है जिसमें मिनिमम मिनिमम फ्रीजिंग पॉइंट आता है, मिनिमम लोएस्ट। यूटेक्टिक पॉइंट वो लोएस्ट फ्रीजिंग पॉइंट टेम्परेचर है। वो कंसंट्रेशन है जिसपे फ्रीजिंग पॉइंट मिनिमम होता है। वो कर्व ऊपर से नीचे आके फिर यू टर्न लेके ऊपर जाती है, वो मैंने बताया था, वो आगे एंड पे है। तो सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स जो है ना बस वो वही है जो ऊपर डिस्कस कर चुके हैं इनकी भी, कि नॉन फ्लेमेबल होना चाहिए, नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, नॉन इरिटेबिलिटी जीरो होनी चाहिए, और दे शुड बी डिटेक्टेबल इन केस ऑफ लीकेजेस। और ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल नहीं होना चाहिए, ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल नहीं होना चाहिए, यानी लोएस्ट होना चाहिए। और वही चीजें एक्सेप्टेबल है, अदरवाइज नॉट। तो ये चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं, ये आप उसको छोड़ दें। पहले ये मैंने पहले पिकअप, यानी लेक्चर में ये आगे पीछे लिखी हुई है, लेकिन मैं आपको प्रेजेंटेशन के वक्त ऑनलाइन लेक्चर देते वक्त ये चीजें पहले पढ़ा दी। ये सारा लेक्चर हो गया है, ये पूरा सिलेबस हो गया है। और ये वही मैं कह रहा था कि ये ग्लाइकोल का जो मिक्सचर है, एथिलीन ग्लाइकोल, ये इसकी फेस डायग्राम ये कहलाती है। और ये फ्रीजिंग पॉइंट वर्सेस कंसंट्रेशन ऑफ ग्लाइकोल इन वाटर है। तो कंसंट्रेशन इंक्रीज करने से अप टू 60% कर दें तो उसका टेम्परेचर -50 तक हो जाता है, लेकिन 60 से ऊपर करें टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाता है। तो यहाँ ये डायग्राम कट गई है, ये नीचे तक जाके अब इसको मेरे हैंड को फॉलो करें तो ये कर्व बनाएगी यू शेप हो गए, टर्न होकर ऊपर जाएगा। तो इसका मतलब 60% जो ऊपर कंसंट्रेशन का फायदा नहीं है, वो उसका फ्रीजिंग पॉइंट उल्टा बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो अगर आपको लोएस्ट टेम्परेचर -50 तक आप अचीव कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ इथाइल ग्लाइकोल विद कंसंट्रेशन ऑफ 60%। इसी तरह कैल्शियम क्लोराइड की डायग्राम दी हुई है, तो मैंने यहाँ प्रिंट नहीं किया, आप देख लीजिए। तो टाइम भी खत्म हो गया, इसके साथ ही हम आज का लेक्चर खत्म करते हैं। खुदा हाफिज। एनी क्वेश्चंस? नो सर, कोई क्वेश्चन नहीं है। खुदा हाफिज।